आपका अपने चैनल भारतीय नुस्खे में आपका स्वागत है। आज हम आपको मुनक्के के फ़ायदे के बारे में बताएंगे, तो चलिए बिना देर करे जानकारी पाते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर पहले से सब्सक्राइब किए हुए हों तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि जब भी मेरा नया वीडियो अपलोड होगा तो आप सबसे पहले देख सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आयुर्वेद में मुनक्के को सर्दी जुकाम खांसी और कफ दूर करने की सबसे अच्छी दवाई मानी जाती है। मुनक्के में मौजूद आयरन, कैल्शियम जैसे न्यूट्रिशंस कई बीमारियों के इलाज में मदद भी करते हैं। दोस्तों, अब हम तो समझ गए कि इसमें क्या पाया जाता है, क्या नहीं पाया जाता है, और इससे जानते हैं कि अब मुनक्के खाएं कैसे। तो मुनक्के को दूध या पानी में भिगोकर जैसे चाहे ले सकते हैं। चलिए इसके साथ फ़ायदे भी बताते हैं। अब खाएं कैसे उसके बारे में। दूसरे तरीका, एक दिन में एवरेज व्यक्ति को लगभग 5 मुनक्के खाना चाहिए। इसकी मात्रा को आप उस व्यक्ति के उम्र, वजन या बीमारी के आधार पर कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर इसे पानी या दूध में भिगोकर खा रहे हैं तो पहले भिगे हुए मुनक्कियों को खा लें और फिर दूध या पानी पिए। इससे बॉडी को पर्याप्त मात्रा में फ़ायदे होंगे। तो इसके फ़ायदे को हम 7 फ़ायदे को जानते हैं आगे। सबसे पहला फ़ायदा है कि इसमें पोटासियम होता है, जिससे ये हमें हार्ट की बीमारियों से बचाता है। इसमें कैल्शियम होता है। दूसरा है इसका फ़ायदा कि इसमें कैल्शियम होता है, जिससे हड्डियां मजबूत भी होती है। तीसरा, आपको इसका फ़ायदा जो है ये काफ़ी अच्छा है। अगर हम बताना चाहें तो इससे मुनक्के से ब्लड का जो आपका सर्कुलेशन है इम्प्रूव होता है, जिससे रंग गोरा होता है, बाल हेल्दी रहता है। चौथा इसका फ़ायदा है, इसे खाने से बॉडी के टॉक्सिन दूर होते हैं और लीवर और किडनी के प्रॉब्लम से बचाता है। पाँचवा, इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि कैंसर जैसे बीमारियों से भी, गंभीर बीमारियों से भी बचाने में मदद करता है। मुनक्के में छठा अगर हम इसका फ़ायदा बताने चाहें तो मुनक्के में एंटीबैक्टीरिया गुण होता है, इसे सर्दी जुकाम से बचाता है। सातवां और आखिरी फ़ायदा, इसमें फाइबर्स होते हैं, जिससे आपका डाइजेशन सिस्टम इम्प्रूव होता है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मुनक्के को हम लोग सर्दी जुकाम में फ़ायदा में भी लेते हैं। तो इस सर्दी आप मुनक्के का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें और सर्दी जुकाम और खांसी को दूर रखें। तो मेरे चैनल देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आप अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बेल आइकन को दबाना ना भूलें।